today's topic is basic stoichiometry. This is very fundamental things for the physical chemistry. If you have to know the concept regarding the physical chemistry, we have to know what is the stoichiometry. This part of the chemistry will help to calculations regarding the chemicals. That means, if you explain these terms, the meaning of this stoichiometry means chemical calculations. This is chemical calculations. That means ki in the physical chemistry mein agar hum baat karenge to hume bahut tarah se chemicals reactions milenge aur usme bahut tarah se hume calculations karne ki methods milenge. वही सारे चीज हमको इस स्टोइकोमेट्री केमिस्ट्री में पढ़ना है. दैट मींस कि इसका बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है. हम अगर फिजिकल केमिस्ट्री को समझना चाहते हैं, उसको कैलकुलेट करना चाहते हैं, तो उसमें हमको बेसिक जो फंडामेंटल्स यूनिट्स है उसको हमको जानना जरूरी है. तो हम सबसे पहले मेजरमेंट यूनिट देखते हैं जिसके थ्रू हम केमिकल्स केमिकल्स स्पीसीज का मेजरमेंट करते हैं. तो इसमें सबसे फर्स्ट जो टर्म आता है दैट इज मोल. दिस इज वेरी बेसिक थिंग्स रिगार्डिंग द फिजिकल केमिस्ट्री. मोल्स, फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये जानना चाहेंगे कि मोल्स है क्या, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस मोल्स. हम इस मोल को समझने के लिए सबसे पहले एक एग्जांपल लेते हैं. सपोज कर ले कि हम जनरली जो बात करते हैं वन डजन मींस व्हाट. तो यहां पे एक रिलेशन दिया गया है कि वन डजन मींस होता है 12 पीस ऑफ एनी सब्सटेंसेस. दैट मींस कि अगर हम बात करते हैं वन डजन बनाना That means what? That will bar 20 pieces or 12 pieces of the banana. Like this, there is some relations between the moles and the quantity of the substances that will be dealt in these moles. So, हम सबसे पहले यहाँ पे देखते हैं कि ये जो हमारा जो terms जैसे ये इससे correlated है, वैसे यहाँ भी हम chemical substances या chemical particles को correlate कर सकते हैं. वो कोरिलेशन क्या है हम यहां पे देखते हैं. ये जो मोल्स है इसको हम क्या क्या बोल सकते हैं. इसको हम ग्राम एटम्स भी बोलते हैं. दैट इज आल्सो कॉल्ड ग्राम एटम्स और दिस इज आल्सो कॉल्ड ग्राम मॉलिक्यूल्स. दैट मींस द ग्राम एटम्स ग्राम मॉलिक्यूल्स एंड द मोल इज द सिमिलर टर्म्स. अब हम इसका रिलेशंस देखते हैं कि इस रिलेशंस इसका कैसे होता है. तो किसी भी पार्टिकल्स का अगर हम बोले कि वन मोल्स, तो वन मोल्स मींस होता है 6.023 × 10³ एटम्स भी हो सकता है. दैट इज एटम्स, दैट इज मॉलिक्यूल्स एंड दैट इज आयंस एंड दैट इज पार्टिकल्स. एनी टाइप ऑफ द वन मोल्स ऑफ सब्सटेंसेस मींस 6.023 × 10²⁰ atoms, molecules or ions. Now this is also known as Avogadro's number and Avogadro's number, and it is also denoted by N naught. That means ki one mole of substances is equals to Avogadro's number, and these Avogadro's numbers means 6.023 × 10²³ anything, that means particles. If one mole will be the gaseous substances, in that conditions we can give the volume of the gaseous substances. That means it will be 22.4 liter volume of gas at STP or NTP. It is also equals to 22400 ml volume of the gas at STP and NTP. So these are the correlations between the particles and the moles, and this is the volumes and the moles. If suppose ki we have
substances which weight is known and we have g gram of the substances, in that conditions we can also calculate the moles, and in that conditions that will be given gram divided by molecular mass of their substances, that will be also give the moles. One moles means it also equals to number of atoms and molecules divided by Avogadro's number. This relation also gives the number of moles. So these are some relations through which we can calculate the moles. If the gram is given, this formula will be applicable. If the number of atoms will be given, this formula will be applicable. And if the atoms or particles we have to know in the moles, that will be, we have to relate this with this number. So that will be give the relations, and that will be give the answer regarding this moles. Now this is the moles. हम इसपे कुछ examples कर सकते हैं कि इससे related जो भी हो हम किसी को कैसे calculate कर सकते हैं. तो उसके लिए हम बात करते हैं. Suppose we have 46 gram sodium. And the question is that how many mole in 46 gram of sodium. So here we have to take in the relations ki how can you calculate, kaise hum isko calculate kar sakte hain. To abhi humne previous dekha ki agar gram given hai, aapko agar usko moles mein convert karna hai, to hum moles likh sakte hain ki moles equals to hota hai given gram, that is g, and divided by, if atom is there, in that conditions we have to take atomic mass, and if the molecule is given, in that conditions we have to take in the molecular mass. So here atomic mass of the sodium, that will be 46 divided by 23, and that will be equals to 2 moles. That means कि अगर हमको grams पता है तो हम उसको moles में calculate कर सकते हैं. अगर हमको number of atoms भी calculate करना है तो हम calculate कर सकते हैं. अगर question है कि अगर 2 moles Na equals to 1 atom of sodium, ऐसे केस में हमको पता है कि number of moles और atoms के numbers में क्या relations है. हम यहाँ पे जानते हैं कि जो 1 moles होता है, 1 moles equals to N naught atoms. N naught means what? N naught means Avogadro's number. तो अगर हम यहाँ पे 2 moles calculate हैं, 2 moles given है, वैसे में number of atoms calculate करना है, तो ऐसे केस में हम लिख सकते हैं कि number of atoms equals to number of moles. Moles को हम small n से भी denote करते हैं, n into Avogadro's number, and this Avogadro's number is this. So now it is given at 2, and Avogadro's number is 6.023 into 10 to the power 23. In that conditions, this will be give the number of atoms in the 46 gram. So now here are questions as we can ask that how many atoms in 26 gram of sodium. तो ऐसे केस में हमें सबसे पहले कैलकुलेट करना पड़ेगा मोल्स. अब मोल्स कैलकुलेट हो गया तो हमें यहां से कैलकुलेट करना होगा क्या, नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट होने के बाद हमको इसको एवोगैड्रो नंबर से रिलेट कर देंगे. इन दैट कंडीशंस वी विल गेट द नंबर ऑफ एटम्स इन 46 ग्राम ऑफ सोडियम. अब इसको हम और भी एलिब्रेट कर सकते हैं. अगर हम बात करें कि इसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट करें, कि अगर 46 ग्राम्स में अगर हम बात करें कि 46 ग्राम मींस सोडियम मींस हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स, तो इस इलेक्ट्रॉन्स को भी हम इससे कैलकुलेट कर सकते हैं. कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो सबसे पहले हमें जो कैलकुलेट करना है वो कैलकुलेट करना है नंबर ऑफ मोल्स. तो नंबर ऑफ मोल्स कैलकुलेट करने के लिए हम जानते हैं कि दिस इज 46 डिवाइडेड बाय 23, दैट विल बी 2. अब हम जानते हैं कि किसी भी पार्टिकल्स को, किसी भी मोल्स को उसके
पार्टिकल के साथ हम डिटरमाइन करेंगे, इक्वेट करेंगे, तो वो क्या होगा? तो यहाँ पे नंबर ऑफ मोल्स हमारा ये आया, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट करने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम रिलेशंस को पहले मेंटेन करेंगे। हम जानते हैं कि वन मोल सोडियम मींस एन नॉट एटम ऑफ सोडियम, और हम ये भी जानते हैं कि एन नॉट क्या है, एवोगैड्रोस नंबर है, और इसका जो वैल्यू होता है 6.023 into 10 to the power 23 होता है। अब यहां पे हमको कैलकुलेट करना है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कैलकुलेट करने के लिए हमको जो यहां पे चाहिए मोल्स चाहिए, नंबर ऑफ एवोगैड्रोस नंबर चाहिए, और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर एटम ऑफ सोडियम चाहिए। तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इक्वल्स टू नंबर ऑफ मोल्स मल्टीप्लाई आपको नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर एटम्स ऑफ द सोडियम, तो दैट इज 11, एंड एवोगैड्रोस नंबर दैट विल बी एन नॉट। दैट मींस कि यहां नंबर ऑफ मोल्स की बात करें तो दिस इज 2, तो ये वैल्यू आपका 2 हुआ इंटू 11 इंटू एन नॉट, और यहां भी ये वैल्यू है 22 एन नॉट, और हम लास्ट में ये एन का वैल्यू पुट करके फाइनली हम रिजल्ट ला सकते हैं, या इसको ऐसे भी हम लिख सकते हैं 22 एन नॉट। तो इस तरह से हम किसी भी रिलेशंस को इस बेसिस पे हम कैलकुलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्राम इक्विवेलेंट की। ग्राम इक्विवेलेंट क्या होता है, और इसके लिए हमको इक्विवेलेंट वेट का कॉन्सेप्ट लेना होगा। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ग्राम इक्विवेलेंट क्या होता है। ग्राम इक्विवेलेंट इट इज ऑल्सो रिप्रेजेंटेड बाई, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं जीएम डॉट इक्विवेलेंट। ग्राम इक्विवेलेंट्स को अगर हम देखें तो ग्राम इक्विवेलेंट्स इक्वल्स टू होता है, ग्राम इक्विवेलेंट्स इक्वल्स टू होता है गिवन ग्राम, कोई भी सब्सटेंस है उसका जो ग्राम में वैल्यू दिया हुआ वो ग्राम, सपोज कर ले हमारा जो सब्सटेंस है वो ए है, तो दिस इज जी ए, दैट मींस कि दिस इज द वेट ऑफ द ए डिवाइडेड बाय इक्विवेलेंट वेट ऑफ दैट सब्सटेंसेस। तो वैसे केस में हम उसको बोल सकते हैं कि दिस इज द ग्राम इक्विवेलेंट ऑफ दैट सब्सटेंसेस। इसको हम कैसे समझ सकते हैं, आप यहां पर देख सकते हो, एग्जाम्पल्स लेते हैं कि अगर 71 ग्राम क्लोरीन है तो इसका वैल्यू ग्राम इक्विवेलेंट क्या होगा। तो इसका वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए हमको सबसे पहले इसका इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट करना पड़ेगा। जब तक हम क्लोरीन का इक्विवेलेंट वेट नहीं जानेंगे हमको ग्राम इक्विवेलेंट की वैल्यू नहीं आएगी। तो इसलिए बिफोर स्टार्टिंग द ग्राम इक्विवेलेंट हम सबसे पहले देखेंगे कि ग्राम इक्विवेलेंट को कैलकुलेट करने के लिए इक्विवेलेंट वेट का क्या इंपॉर्टेंट है। तो अब हम जो बात करेंगे वो इक्विवेलेंट वेट्स की बात करेंगे कि इक्विवेलेंट वेट्स कैसे कैलकुलेट किया जाता है। जैसे ही इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट किया जाएगा वैसे ही आपका ग्राम इक्विवेलेंट कैलकुलेट हो जाता है। यहां पे हम थोड़ा सा समझने के लिए आपको हिंट्स बताते हैं कि जो इक्विवेलेंट वेट ऑफ क्लोरीन होता है वो 1 होता है, वैसे केस में अगर इस वैल्यू को अगर आप पुट करोगे तो दैट विल बी ग्राम इक्विवेलेंट इक्वल्स टू होता है गिवन ग्राम, तो दिस इज 71 ग्राम डिवाइडेड बाय इक्विवेलेंट वेट ऑफ द क्लोरीन होता है 35.5, एंड यहां पे हम उसको पुट कर लेंगे 35.5, तो दैट विल बी 2। यहां पे जो वैल्यू आएगा वो वैल्यू आएगा 2। तो इस तरह से हमारा ग्राम इक्विवेलेंट कैलकुलेट हो गया। लेकिन इसको बेसिकली अच्छे ढंग से समझने के लिए हमें सबसे पहले इक्विवेलेंट वेट्स को देखना होगा। तो हम पहले इक्विवेलेंट वेट्स को देखते हैं। इक्विवेलेंट वेट्स तो होता है ये फिक्स नहीं होता है, ये वेरिएबल्स भी होता है, किसी किसी के लिए फिक्स होता है, मतलब अलग अलग कंडीशंस में इक्विवेलेंट वेट अलग अलग आता है, इसलिए आप इस टर्म से थोड़ा सा कंफ्यूज ना होंगे। इक्विवेलेंट वेट इट इज ऑल्सो रिप्रेजेंटेटेड बाय ई। जनरली अगर इसकी बात करें तो जो ये इक्विवेलेंट वेट होता है इस इक्विवेलेंट वेट का सिंपल सा फॉर्मूला होता है, और ये इक्विवेलेंट वेट इक्वल्स टू होता है मॉलिक्यूलर मास या मॉलिक्यूलर वेट लिख सकते हैं डिवाइडेड बाय एन फैक्टर।
एंड फैक्टर। यहां पे हम बात करेंगे कि मॉलिक्यूलर मास हमें पता होता है, एंड फैक्टर्स कैलकुलेट हम कैसे करेंगे, तो एंड फैक्टर्स का मतलब क्या होता है वो चीज हम देखेंगे। एंड फैक्टर क्या हो सकता है, तो एंड फैक्टर जो यहां पे है, एंड फैक्टर्स जो है वो आपको, दिस इज एंड फैक्टर, ये एंड फैक्टर आपको वैलेंसी भी हो सकता है अगर कोई भी एलिमेंट्स है। वैसे केस में हम एंड फैक्टर्स की जो वैल्यू लेंगे उसके वैलेंसी के इक्वल्स लेंगे। अगर कोई भी एसिड है, वैसे केस में अगर आपको कैलकुलेट करना है एंड फैक्टर, तो उसके केस में हम लोग बेसिसिटी लेंगे, बेसिसिटी। और अगर कोई भी एसिड है, वैसे केस में हम अगर एंड फैक्टर्स को कैलकुलेट करना चाहते हैं, वैसे केस में हम एसिडिटी लेंगे। कोई भी ऑक्सीडाइजिंग रिएजेंट है या रिड्यूसिंग एजेंट है, वैसे केस में हम लोग लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन एंड गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का कॉन्सेप्ट लगाएंगे। नंबर ऑफ लॉस इलेक्ट्रॉन्स कितना है और नंबर ऑफ गेन इलेक्ट्रॉन्स कितना है, उस बेसिस पे हम इसको देख सकते हैं। अब किसी भी आयंस का कैलकुलेट करना है तो नंबर ऑफ पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज हम उस पे लेंगे, तो इस तरह से हमारा कैलकुलेट हो सकता है क्या, इक्विवेलेंट वेट। और जैसे ही आपको इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट होगा, आप ग्राम इक्विवेलेंट कैलकुलेट कर सकते हैं। अब इसको हम समझने के लिए कुछ एग्जांपल्स देखते हैं। अब ये जो वैल्यू है, ये एंड फैक्टर अलग अलग है, तो इस अलग अलग एंड फैक्टर में हम डिफरेंट टाइप्स के सब्सटेंसेस को अप्लाई करके इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि इक्विवेलेंट वेट ऑफ एलिमेंट्स हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो फर्स्ट जो है वो है आपका इक्विवेलेंट वेट ऑफ एलिमेंट। किसी भी एलिमेंट्स का अगर इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट करना है, तो इक्विवेलेंट वेट ऑफ एन एलिमेंट, हाउ कैन वी कैलकुलेट द इक्विवेलेंट वेट ऑफ एन एलिमेंट। तो इक्विवेलेंट वेट ऑफ एलिमेंट को हम कैसे लिखेंगे, तो E इक्वल्स टू लिखेंगे, एलिमेंट्स के केस में हम लोग एटॉमिक वेट लेते हैं, तो ऐसे केस में हम लिखेंगे एटॉमिक वेट ऑफ एन एलिमेंट, जो भी एलिमेंट्स आपके पास है उसका आप एटॉमिक वेट लोगे, डिवाइडेड बाय एन फैक्टर्स जो हम बात कर रहे थे। यहां पे जो एन फैक्टर्स होगा दैट विल बी वैलेंसी ऑफ एन एलिमेंट, और यहां पे हम उस एन फैक्टर को डालेंगे वैलेंसी, दैट मींस ये यहां का एन फैक्टर है, दिस इज एन फैक्टर। तो इस तरह से हम किसी भी एलिमेंट्स का कैलकुलेट कर सकते हैं कि कैसे होगा। जैसे आप एग्जाम्पल देख सकते हो, अगर हम बात करें कि आप सोडियम का इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट करिए, व्हाट विल बी द इक्विवेलेंट वेट ऑफ द सोडियम, तो सोडियम इज एन एलिमेंट, तो इसका सबसे पहले हम पुट करेंगे कि व्हाट इज द एटॉमिक वेट ऑफ सोडियम, तो सोडियम का एटॉमिक वेट 23 होता है, और डिवाइडेड बाय, अगर इसकी वैलेंसी देखें तो इसकी जो वैलेंसी होती है वो 1 होती है, तो डिवाइडेड बाय यहां जो n फैक्टर होगा दैट विल बी इक्वल्स टू वैलेंसी, और उसका जो वैल्यू होगा दैट विल बी 1। तो ऐसे केस में इक्विवेलेंट वेट जो होगा वो इक्विवेलेंट वेट ऑफ द सोडियम क्या होगा, दिस इज 23। इसी तरह हम इक्विवेलेंट वेट ऑफ क्लोरीन भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर आप इक्विवेलेंट ऑफ क्लोरीन की बात करते हैं, तो इसमें भी हम क्या डालेंगे, एटॉमिक वेट ऑफ एन एलिमेंट, तो एटॉमिक वेट ऑफ द क्लोरीन इज 35.5, और डिवाइडेड बाय इसकी वैलेंसी की अगर बात करेंगे तो इसकी जो वैलेंसी होती है वो 1 होती है, तो दैट विल बी 1, तो ये आपका इक्वल्स हो जाएगा 35.5। इसी तरह आप ऑक्सीजन का भी देख सकते हैं, तो इक्विवेलेंट वेट ऑफ ऑक्सीजन की हम बात करेंगे, तो ऑक्सीजन का हम एटॉमिक वेट लेंगे तो दैट इज 16, और इसका जो वैलेंसी होता है वो वैलेंसी होता है 2, तो इसको हम 2 से डिवाइड करेंगे, दैट मींस कि n फैक्टर यहां पे 2 हुआ एंड दैट इज इक्वल्स टू 8। तो इस तरह से आप देख रहे हो कि इक्विवेलेंट वेट जो हम एलिमेंट्स की कैलकुलेशंस कर रहे हैं, वैसे केस में जो n फैक्टर है वो वैलेंसी है। इसी तरह आप देख सकते हैं, इसी तरह हम किसी भी कंपाउंड्स का भी कैलकुलेट कर सकते हैं, तो उसके केस में हम देखते हैं और क्या होता है। तो अब हम देखते हैं इक्विवेलेंट वेट ऑफ एन एसिड। किसी भी एसिड की बात करें तो उस एसिड की हम इक्विवेलेंट वेट कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं वो चीज देखते हैं। तो इक्विवेलेंट वेट ऑफ एन एसिड,
यहाँ पे जो n फैक्टर है वो n फैक्टर हम कैलकुलेट करेंगे रिप्लेसेबल हाइड्रोजन एटम्स, जितने भी नंबर्स ऑफ हाइड्रोजन रिप्लेसेबल होंगे दैट विल बी द n फैक्टर। ऐसे केस में हम कैसे लिख सकते हैं, इक्विवेलेंट वेट ऑफ एसिड इज इक्वल्स टू, क्या लिख सकते हैं इसमें, मॉलिक्यूलर मास, मॉलिक्यूलर मास ऑफ एन एसिड divided by n factor, और यहां पे जो n factor होगा, n factor that will be basicity, basicity, और ये जो basicity होगा, that will be number of H plus ions होगा। तो इस तरह से हम किसी भी किसी भी एसिड्स का हम इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट कर सकते हैं, अगर हमारे पास n फैक्टर मींस बेसिसिटी उसका पता हो तो हम उसका इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम कुछ एसिड्स का एग्जांपल्स लेते हैं और उसका बेसिसिटी हम देखते हैं, अगर हमको बेसिसिटी पता है तो हम उसका इक्विवेलेंट वेट इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। तो नाउ सब एग्जांपल्स हैं आपका, हम देखते हैं कि बेसिसिटी आपका क्या होगा। तो ये है आपका बेसिसिटी। अब हम अगर ले एसिड HCl, तो HCl के केस में जो हमारा रिप्लेसेबल या नंबर ऑफ H प्लस जो डोनेट होगा वो उसकी नंबर्स 1 है, दैट्स व्हाई इसकी जो है वो वैल्यू होगा क्या, 1 होगा। ये कोई जरूरी नहीं है कि जितने हाइड्रोजन्स किसी भी एसिड में हो सबके सब H प्लस दें, ऐसा कुछ नहीं होता है। जहां पे कुछ कुछ ऐसे भी मिलते हैं जहां पे हाइड्रोजन ज्यादा होते हैं लेकिन वहां पे H प्लस आयन जो मिलते हैं वो कम मिलते हैं, वैसे केस में हम वहां पे उस तरह से कंसिडरेशन करेंगे, उसका स्ट्रक्चर देखेंगे और तब पता चलेगा। नेक्स्ट आपका है H2SO4 और यहां पे जो इसकी वैल्यू होती है वो 2 होती है। उसी तरह हमारे पास जो वैल्यू है वो वैल्यू है S3PO4, तो S3PO4 इसके जो वैल्यू है वो 3 है। तो इस तरह से अगर हमें इसका इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट करना होगा तो हम इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। अब कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, विद द हेल्प ऑफ दिस बेसिसिटी। तो वो बेसिसिटी का फॉर्मूला हमको आना चाहिए और ये अगर वैल्यू आ गया तो हम किसी का भी इक्विवेलेंट वेट, किसी भी एसिड्स का इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट कर सकते हैं। अब हम बात करें कि अगर हमको दिया हो कि आपको कैलकुलेट करना है इक्विवेलेंट वेट ऑफ HCl, अगर HCl का इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट करना है तो ऐसे कंडीशंस में हमको इस एसिड का मॉलिक्यूलर मास पता होना चाहिए और मॉलिक्यूलर मास पता है उसके बाद हमको इसका बेसिसिटी पता होना चाहिए और बेसिसिटी पता होगा तो हम इसका इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इसका मास अगर बात करें तो यहां पर 2 है हाइड्रोजन, तो 1 प्लस क्लोरीन्स का जो मास होता है वो डेट इज 35.5 डिवाइडेड बाय n फैक्टर, n फैक्टर यहां पे 1 है, उस वैल्यू को यहां पुट करेंगे तो ये आपका जो वैल्यू आएगा 36.5, दिस इज द इक्विवेलेंट वेट ऑफ HCl। इसी तरह हम कैलकुलेट कर सकते हैं इक्विवेलेंट वेट ऑफ H2SO4। यहां पे हम सबसे पहले मॉलिक्यूलर मास लेंगे, मॉलिक्यूलर मास में यहां पे क्या लेंगे, सबसे पहले यहां पे इसका मॉलिक्यूलर मास अगर देखोगे तो दैट विल बी 98 डिवाइडेड बाय यहां पे जो n फैक्टर्स होगा वो n फैक्टर्स होगा 2, तो दैट विल बी 2, दैट मींस 49। कुछ कुछ ऐसे भी एसिड्स हैं जिनका जो वेट और जिनका जो n फैक्टर होता है गिवन नंबर ऑफ हाइड्रोजन से डिफर करता है, तो वैसे केस में हम उसको कैसे कंसीडर करेंगे वो देख लेते हैं। तो वैसे केस में हम सबसे पहले ये देखेंगे कि कौन सा हाइड्रोजन रिप्लेसेबल, कौन सा हाइड्रोजन H प्लस देंगे और कौन सा हाइड्रोजन H प्लस नहीं देंगे। अब यहां पे हम स्ट्रक्चर्स देखेंगे, अगर हम H2SO4 की बात कर ले तो H2SO4 की जो स्ट्रक्चर्स होगी वो HO, दिस इज S, this is O, this is H, and this is O, this is O. Remember, the hydrogen that will be replaceable in the acid that is attached to the oxygen. जो भी hydrogen oxygen के साथ attach होता है, वही hydrogen replaceable होता है, वही H plus देता है, और वही उसकी basicity होती है। वैसे case में यहाँ पे ये और
देखिए दो हाइड्रोजन एलिमिनेट होंगे यहां से H+ के टर्म में, दैट मींस कि H2S सपोर्ट की जो बेसिसिटी होती है वो 2 होगी। जहां भी इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी डिफरेंस ज्यादा होती है वही हाइड्रोजन जो होता है वो H+ आयंस के फॉर्म्स में निकलते हैं। तो इस केस में H2S सपोर्ट का जो आपका वैल्यू होगा n फैक्टर्स का बेसिसिटी का वो वैल्यू होगा 2। लेकिन कुछ कुछ ऐसे भी एसिड्स हैं जहां उनकी जो वैल्यू होता है जितने हाइड्रोजन हैं उतने नहीं होते हैं, वैसे केस में हम कैसे कंसीडर करेंगे उसको थोड़ा सा प्रैक्टिस के थ्रू हम देखेंगे। हमारे पास वैल्यू है S3PO3, यहां पे हाइड्रोजन 3 है, लेकिन यहां पे जब इसका स्ट्रक्चर्स देखते हो तो स्ट्रक्चर्स में आपको मिलता है दिस इज OH, दिस इज OH, this is H and this is O. That means here two hydrogens is attached with the oxygen, but one is attached with the phosphorus. मैंने आपको पहले बता दिया कि वही hydrogens यहाँ से H plus देंगे जो oxygens के साथ attached हैं. That means कि ये hydrogens और ये hydrogens ही आपको यहाँ पे H plus ion देंगे. ऐसे केस में इसके लिए जो n factor होगा वो 3 ना होके क्या होना चाहिए, 2 होना चाहिए, and that's why n factor इसके केस में हम 2 लेते हैं। तो इसके केस में हम अगर इसका equivalent weight calculate करें तो उसकी basicity हमको यहाँ पे 2 लेना होगा और तब हम उसको easily calculate कर सकते हैं। तो आप ये care करना है कि हमें basicity और acidity जब भी हमको देखना है वहाँ पे कौन से hydrogens replaceable है, तो वही hydrogens basicity के केस में replaceable है जो oxygen के साथ attach होते हैं acids में। तो इस तरह से अब आप calculate कर सकते हैं कि equivalent weight of PO3। ऐसे केस में इसका जो value होगा वो depends करेगा किस पे, यहाँ पे जो S3PO3 का जो molecular mass होगा वो होता है 82 and divided by जो basicity होता है and that is the 2, that means that will equals to आप calculate कर सकते हो this is 41। तो this is the 41 is the equivalent weight of the S3PO3। तो इस तरह से हमको calculate करना है। उसी तरह एक और भी value है आपको मिलेगा, ये H3PO2। इसके केस में जो n का फैक्टर होता है n फैक्टर 1 होता है, और ऐसे केस में जो आप कैलकुलेशंस करोगे वैसे केस में n का जो वैल्यू लेना पड़ेगा, n का वैल्यू आपको 1 लेना पड़ेगा। दैट मींस सपोज कि m इज द मॉलिक्यूलर मास ऑफ द S3PO2, इन दैट कंडीशंस वैल्यू ऑफ द n विल बी 1, और ऐसे कंडीशंस में हमारा जो वैल्यू होगा दैट्स विल बी ये होगा। तो जो हमारा मॉलिक्यूलर मास आएगा उसके अकॉर्डिंग हम उसमें डिवाइड करेंगे। बस हमें जो यहां ध्यान रखना है दैट इज द बेसिसिटी। कोई जरूरी नहीं है कि जितने नंबर ऑफ हाइड्रोजन्स हो वही बेसिसिटी हो, वही बेसिसिटी नहीं हो सकते, ये आपको स्ट्रक्चर्स के अकॉर्डिंग देख सकते हैं। अगर आप S3PO3 का स्ट्रक्चर देखोगे तो आपको यहां से क्लियर हो जाएगा कि यहां पे जो आपका स्ट्रक्चर्स है वो क्या होगा। तो दिस इज P, दिस इज H, दिस इज H, this is OH and this is O. हमने आपको बताया कि H n factors जो होता है वही होता है acid के केस में जो आपको OH जहाँ पे H O के साथ attach होता है, that means कि यहाँ पे जो hydrogens H plus देगा that is this and that why here the n factor is 1. ये जो भी सेंट्रल एटम से अटैच होगा यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कम होती है जिसके चलते ये हाइड्रोजन्स इजीली रिमूवेबल नहीं होते हैं। वैसे केस में जो भी हाइड्रोजन्स OH के साथ अटैच होंगे, O के साथ अटैच होंगे, वही आपको हाइड्रोजन्स एंड फैक्टर्स के फॉर्म्स में बाहर निकलेंगे। तो हमने देखा कि इक्विवेलेंट वेट ऑफ एसिड कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं। उसी तरह एसिड तो कैलकुलेट के लिए उसके साथ हम बेस का भी कैलकुलेट कर सकते हैं कि बेस के केस में हम इक्विवेलेंट वेट कैसे कैलकुलेट करें। तो इक्विवेलेंट वेट ऑफ बेस, बेस के केस में भी हमको जो n फैक्टर देखना है, ये n फैक्टर जो होता है दैट इज एसिडिटी, एंड ये जो होता है ये नंबर ऑफ OH आयंस होता है, और जितना नंबर ऑफ OH आयंस होगा वही उसका एसिडिटी होगा। तो उस केस में आप उसका कैलकुलेट कर सकते हैं। जैसे आप
NaOH है, तो यहां पे नंबर ऑफ OH जो है 1 है, वैसे केस में इसका जो n फैक्टर होगा वो n फैक्टर 1 होगा। अगर हमारे पास वैल्यू ऐसा है MgOH 4 twice है, ऐसे केस में हमारे पास जो OH का वैल्यू 2 है, ऐसे केस में n का वैल्यू हमारे पास 2 होगा। अगर हमारे पास ऐसा LOH 4 twice है, ऐसे केस में n फैक्टर्स का वैल्यू क्या होगा, 3 होगा। तो इस तरह से हम इसका इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट कर सकते हैं। कैसे कैलकुलेट करेंगे देख लेंगे। तो हम बेस का अगर कैलकुलेट करना चाहें कि इक्विवेलेंट वेट ऑफ बेस इक्वल्स टू होगा मॉलिक्यूलर मास ऑफ बेस डिवाइडेड बाय एन फैक्टर, और एन फैक्टर यहां पे क्या होगा, दैट विल बी एसिडिटी। अब हमको कैलकुलेट करना है इक्विवेलेंट वेट ऑफ NaOH क्या होगा। तो सबसे पहले हमको देखना होगा कि NaOH का मॉलिक्यूलर मास क्या होता है। तो मॉलिक्यूलर मास NaOH का 40 होता है डिवाइडेड बाय n फैक्टर जो होगा यहां पे क्या है, n फैक्टर 1 है। इन दैट केस जो इक्विवेलेंट वेट ऑफ NaOH इज 40। तो इस तरह से हम किसी का भी कैलकुलेट कर सकते हैं, किसी भी बेस का कैलकुलेट कर सकते हैं अगर आपको बेसिसिटी पता हो तो। तो बेसिसिटी कैसे कैलकुलेट, सॉरी एसिडिटी कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो दैट विल बी नंबर ऑफ OH आयंस गिवन इन द सॉल्यूशन। नेक्स्ट जो हम बात करेंगे हमारा एसिड का हो गया, बेस का हो गया, नेक्स्ट जो हम बात कर रहे हैं वो आयंस की बात कर रहे हैं कि हम किसी भी आयंस में कैसे कैलकुलेट करेंगे। तो देखते हैं इक्विवेलेंट वेट ऑफ एन आयन, एन आयंस, आयंस के लिए भी वही फॉर्मूला है आपका, बस जो n फैक्टर्स की वैल्यू है वो केवल वैरी कर रहा है, बाकी हर एक कंडीशंस में हमारा मॉलिक्यूलर मास और एटॉमिक मास ही काम आएगा। तो इस केस में अगर हम ऐसे बात करें कि Cl- जो आयंस के फॉर्म्स में है इसका इक्विवेलेंट वेट क्या होगा, वैसे केस में हम लिखेंगे क्या, इसका एटॉमिक मास। तो व्हाट इज द एटॉमिक मास, तो यहां इसका एटॉमिक मास होगा 35.5 डिवाइडेड बाय यहां पे जो होगा नंबर ऑफ चार्ज, दैट विल बी पॉजिटिव एंड नेगेटिव, कुछ भी हो सकता है। अगर नेगेटिव चार्ज है तो हम नंबर ऑफ नेगेटिव चार्ज विल बी द एन फैक्टर, तो यहां पे जो एन फैक्टर होगा दैट विल बी 1, और ऐसे केस में इसका जो वैल्यू होगा 35.5। तो क्लोराइड आयंस का इक्विवेलेंट वेट हम कैलकुलेट कर लिए तो उस इक्विवेलेंट वेट हमारा है 35.5। इसी तरह हम ऑक्सीजन का भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर ऑक्सीजन हमारे पास है और वो O2- माइनस के फॉर्म्स में है, वैसे केस में भी हम इसका इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट करेंगे। सेम प्रोसेस है, इसका सबसे पहले हम एटॉमिक मास लिखेंगे, दैट विल बी 16 एंड डिवाइडेड बाय 2। n फैक्टर यहां पे 2 है बिकॉज चार्ज इज 2, दैट्स व्हाई n फैक्टर विल बी 2। तो इस केस में यहां जो वैल्यू होगा 8 होगा। तो आयंस के केस में हम ऐसे कैलकुलेट कर सकते हैं, ये सिंगल आयंस भी हो सकते हैं और कॉम्प्लेक्स आयंस भी हो सकते हैं। जैसे आप देख लो कि CO3-2 की अगर बात करें तो CO3-2 में हमारा जो n फैक्टर है वो 2 है और बाकी का हमारा फॉर्मूला सेम है। यहां पे जो हम लेंगे वो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ये लेंगे, तो यहां पे हम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला इसका देख सकते हैं। यहां पे कार्बन का एटॉमिक मास 12 होता है प्लस 48 होगा डिवाइडेड बाय दैट इज 2, दैट विल बी इक्वल्स टू 0 एंड दिस इज 6 डिवाइडेड बाय 2 दैट इज 30। तो हम केवल चार्ज को देखेंगे इन द केस ऑफ आयंस और हम उसे इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। इसी तरह हम कंपाउंड्स का भी देखेंगे कि हम किसी भी कंपाउंड्स में कैसे हम उसका इक्विवेलेंट वेट कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अब नाउ किसी भी कंपाउंड्स का देखते हैं। नाउ इक्विवेलेंट वेट ऑफ अ कंपाउंड, दिस इज अ कंपाउंड। इन द केस ऑफ कंपाउंड n फैक्टर्स की बात करेंगे तो n फैक्टर्स क्या होगा वो देख लेते हैं। सपोज कर लीजिए हमारे